और जैसा कि हम देख सकते हैं बहुत ही जबरदस्त मुकाबला होने वाला है। कंगारू और कुत्तों की कुछ फौज इस पे टूट पड़ी है। कंगारू अकेला सनी देओल की तरह टिका हुआ है और ये काला कुत्ता और ये कंगारू ने डिफेंड करा और किसी तरह कंगारू ने उठा के कुत्तों को फेंक दिया। बहुत बढ़िया। और कुत्तों की फौज, मुझे लग रहा है अकेला ही कुत्ता लड़ रहा है, उसके साथ दूसरे कुत्ते बहुत ही मासूम है, जबरदस्ती लड़ने की कोशिश कर रहे हैं। कंगारू खड़ा है और कुत्ते, वो बेचारा मोटा कुत्ता फंस गया है, बोल रहा है तुम लोगों के चक्कर में कहाँ फंस गया हूँ मैं, बेचारा अच्छा कंगारू है क्यों मार रहे हो। उसके पीछे एक मासूम सा कुत्ता, देखो क्यों लड़ाई में कूदे थे बेचारे। कंगारू अकेला टिका हुआ है, कह रहा है आओ सालो आओ, बताता हूँ तुम लोगों को। कंगारू जीत गया, कंगारू विन्स।